बोलने की कला एक तरफ, अगर आप बोलने की कला सीख गए तो दुनिया की हर जीत, हर कामयाबी आप हासिल कर लोगे। आप चाहे किसी भी फील्ड में क्यों ना हो, चाहे वो बिजनेस हो, जॉब हो या किसी रिलेशनशिप में हो, आपकी कम्युनिकेशन स्किल जितनी अच्छी होगी, आप लाइफ में उतना ही सक्सेसफुल रहोगे। बहुत से लोग अपनी कम्युनिकेशन स्किल को इम्प्रूव करना चाहते हैं, बोलने की कला सीखना चाहते हैं, पर उन्हें समझ नहीं आता कि शुरुआत कहाँ से करें। काफी लोगों